तो हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो। तो आज मैं कंपेयर करने वाला हूँ JBL का SB241 साउंड बार एंड जो आईबॉल का है मेरा बूस्टर सीरीज़ का है। इसमें 6.5 इंच का वूफर है और इसमें 4 इंच का सब वूफर है, ठीक है। तो आईबॉल के जो स्पीकर्स है, सेटेलाइट स्पीकर्स है, वो 1 2 3 ही है मेरे पास, क्योंकि 5 आते हैं, 2 ख़राब हो गए। इसको मैंने 2006 में बाई किया था, मतलब पापा ने किया था, मैंने नहीं किया था। तो गाइस इस पुराने वाले स्पीकर पे तो ब्लूटूथ है नहीं, तो इसको मैंने आईपैड से कनेक्टेड कर रखा है। एंड इस वाले स्पीकर को मैंने आईपैड से ही मैंने वो कर रखा है, कनेक्ट कर रखा है बाय ब्लूटूथ, ठीक है। तो मैं इसको उधर ले जाने के लिए, बहुत दूर ले जाने के लिए एक लंबे से जो है केबल का यूज़ करता हूँ ऐसे करके, ताकि मैं दोनों का साउंड टेस्ट अच्छे से परफॉर्म कर पाऊँ। क्योंकि इसमें तो देखो होगा नहीं, ब्लूटूथ नाम की चीज़ है नहीं, ओल्ड मॉडल है, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे रख देता हूँ और तार को थोड़ा सही करके दोनों का टेस्ट परफॉर्म करवाता हूँ, ठीक है। तो 6.5 इंच का वूफर वर्सेस 4 इंच का वूफर, ठीक है। तो मैंने खुद ने टेस्ट कर रखा है पहले, ये भी अच्छा है, ये भी अच्छा है। मैं पूरा कंक्लूजन बाद में दूंगा, ठीक है, कि दोनों किस किस में अच्छे हैं। हे गाइस, दोनों का मैंने इक्वल वॉल्यूम पे सेट कर रखा है। लाइक मेरे कानों में जो इक्वल वॉल्यूम आ रहा है, क्योंकि एक में थोड़ा कम एक में ज़्यादा ऐसा हो रहा है। लेकिन अभी जो मैंने सेट कर रखा है ऑलमोस्ट इक्वल वॉल्यूम पे है, ठीक है। तो मेरा जो पुराना वाला स्पीकर है वो मैक्सिमम जो जाता है वो 50 तक जा सकता है, ठीक है। लेकिन वहाँ पे यहाँ पे मैंने 40 कर रखा है और मेरे आईपैड में मैंने इसको 50 से थोड़ा ऊपर कर रखा है। एंड इसका वॉल्यूम हम कंट्रोल नहीं कर सकते, जो मैक्स वॉल्यूम है वही मैक्स वॉल्यूम है। तो इसका 50% है, मतलब बिल्कुल 50% है। उससे ज़्यादा तेज़ नहीं करूँगा, क्योंकि पूरा घर हिला जाता है, ये दोनों के दोनों ही घर हिला देता है, ठीक है। अब इसमें 6.5 इंच का वूफर है, तो ऑफकोर्स ये थोड़ा ज़्यादा हिलाता है, ये थोड़ा कम हिलाता है, ठीक है। व्हाटएवर, मैं आपको साउंड का जो डिफरेंस है वो आपको मैं बताता हूँ, ठीक है। इसको तुम है ना 2006 के हिसाब से चेक करना, और इसको लाइक 2023-24 के हिसाब से चेक कर लेना, ठीक है। तो साउंड टेस्ट में शुरू करता हूँ। अब हेडफोन्स लिखा है, ये पुराने वाला स्पीकर है जो कि कनेक्टेड है हेडफोन से, इतना लंबा तार से। और जो JBL सिनेमा, ये ब्लूटूथ से कनेक्टेड है, ठीक है।
भाई JBL ने ये हिला दिया पूरा, ये वाला है ना गेट हिला दिया पूरा। गाइस साउंड सैंपल तो आपने सुन ही लिया होगा, ठीक है। तो मैं कंक्लूज़न पे आने से पहले मैं बता रहा हूँ, ये 2006 का प्रोडक्ट है, वापस से बता रहा हूँ, और ये है 2024 का, ठीक है। इसमें 4 इंच का जो वूफर लगा है वो सबसे बेस्ट क्वालिटी जो अवेलेबल है मार्केट में, सबसे टॉप ऑफ द लाइन शायद वही लगा हुआ है, क्योंकि अच्छे ब्रांड की तरफ से आता है। एंड इसमें उस टाइम का 2006 के टाइम का सबसे वन ऑफ द बेस्ट 6.5 इंच का वूफर लगा हुआ है, ठीक है। तो अब देखो दोनों का कंपैरिजन वैसे बनता नहीं है, क्योंकि इतना पुराना मॉडल और ये इतना नया मॉडल, ये 6.5 इंच का आता है इसमें रेडिएटर, इसमें 4 इंच का। तो फ़र्क कितना है मैं बता रहा हूँ। इसका अगर ओवरऑल देखा जाए ना, इसका लो बेस बहुत तगड़ा है, जो कि एक धमक मिलती है ना लो बेस पे, इसमें ज़्यादा मिलती है। लेकिन इसका जो अपर बेस है वो ज़्यादा लाइक जो इसमें अपन किसी को मारता है ना, वो जो वो चीज़ इसमें अभी भी ज़्यादा मिलता है, ठीक है। सेकेंडली लाउडनेस की अगर बात करता हूँ मैं, लाउडनेस है ना इसमें भर भर के दिया। वो तो मैंने लाउड ज़्यादा नहीं किया, जितना इसका है उतना ही इसका वॉल्यूम रखा। अगर मैं इसकी वॉल्यूम दोनों को फुल कर दूँ ना, तो ये बहुत लाउड हो जाता है, ये आईबॉल वाला, ठीक है। मतलब लाइक इसका ऑलमोस्ट 1.5 गुना ज़्यादा। इसमें मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था, इसमें बेस तो बहुत भर भर के गिवन है। लाइक अंडर रेटेड है ये स्पीकर। लाइक सब बोलते हैं ना भाई 4 इंच का स्पीकर है, मैंने किसी का वीडियो देखा था कि ये भर्र भर्र करता है, ऐसा कुछ नहीं है। इसको आप मूवी मोड में चलाना, ठीक है। बाकी म्यूज़िक एंड वो मैं प्रेफर नहीं करता, उसमें थोड़ा सा लाइक जो इसका साउंड है ना, तो ऐसा लगता है कि थोड़ा दबा हुआ है। लेकिन मूवी मोड में क्रिस्टल ऑडियो आता है, फिर अच्छे बेस के साथ आता है। मुझे नहीं पता ऐसा क्यों है, बट ऐसा ही है, मूवी मोड में मैंने चलाया। जिसने मेरे को बोला है ना इस स्पीकर में बेस कम मिलने वाला है, वो बिल्कुल गलत है। बेस इसमें भरपूर गिवन है, ठीक है। लेकिन मेरे रूम के हिसाब से, ये जो रूम है मेरा, इस रूम के हिसाब से ये स्पीकर बेस्ट है भाई, कसम से कह रहा हूँ। मेरा पूरा कान गुंजा दिया, इवन मेरे खिड़की दरवाजे हिला दिए। मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था इससे, ठीक है। लेकिन मैं इसको मेरे सेटअप के साथ रखूँगा, तो मुझे नहीं पता वहाँ पे कैसा इसका साउंड इफेक्ट आएगा नहीं आएगा, मुझे अभी तक कुछ भी नहीं पता। मैं उसको लेके जाऊँगा एंड उधर रखूँगा मैं, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना आपके दोस्तों के साथ। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।